पाओ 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 बड़ा भी पाए छोटा भी पाए अस्सी सब पाओगे पाओ पाओ पाओ। अरे चचा, ये पाव हल्के पे मत ले, इंडिया में बहुत वैल्यू है इस पाव की। चचा तू नहीं समझ रहा, देखा पाव पाव पाव, अब किलो में पहुंच चुका अभी हूँ। पाव करते करते यहाँ पाव पाव करते करते लोग पता कहाँ से कहाँ पहुंच चुके। तो तू जान रहा है ऐसे ही है, हल्के पे ले रही है हमारे पाव को।